हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे खांसी, बुखार, जुखाम, उल्टी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट, खांसी। खांसी को इंग्लिश में कफ कहते हैं। नेक्स्ट, बुखार। बुखार को इंग्लिश में फीवर कहते हैं। नेक्स्ट, जुखाम। जुखाम को इंग्लिश में कोल्ड कहते हैं। नेक्स्ट, उल्टी। उल्टी को इंग्लिश में वोमिट कहते हैं। फ्रेंड्स, अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।